सर आपका नाम मैं डॉक्टर धर्मेंद्र कुमार चेयरमैन आर के एच था, था आज से दो साल पहले भारत के प्रधान यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत में बढ़ती हुई टीबी को देखते हुए मेडिकल के टीम से चर्चा की और प्लानिंग किया कि हिंदुस्तान को टीवी कैपिटल बनने से कैसे रोका जा सके इसके लिए क्या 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 क्या, क्या हम प्लानिंग करके और जो बढ़ती हुई जो मौत है जो कैजुअलिटी हो रही टीवी से इससे कैसे निजात प्राप्त कर सके और टीवी को कंट्रोल करने से कैसे हम आगे बढ़ सके और हिंदुस्तान को टीवी मुक्त कैसे कर सकें इस सिलसिले में आज से दो साल पहले लाल किले से भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यह आह्वान किया था और प्लानिंग किया था कि मेडिकल के टीम को लेकर के हिंदुस्तान के जितने भी मेडिकल टीम है वो चाहे प्राइवेट सेक्टर है या गवर्नमेंट के सेक्टर हैं या एनजीओ जी ओ सबके सपोर्ट से हम कैसे टीबी को ख़त्म कर सकते हैं इसमें सबको एक जिम्मेवारी जवाब और जवाबदारी दी गई जिसमें एन और सारे सेक्टर गवर्नमेंट के और प्राइवेट और, और इसमें भारत के जितने भी पी हैं पी को भी साथ में लेकर के इसको इसको आगे बढ़ने के लिए चर्चा की गई और आज वो दिन था कि गुजरात में अहमदाबाद एक तरह से देखा जाए तो एक टी का बहुत बड़ा एक सेंटर है और हमारी कोशिश है क्या कि लोग इतने जो अनएजुकेटेड हो वो अच्छी तरह उनको जानकारी नहीं मिलने के कारण से टीवी अच्छी तरह से टीवी के मेडिसिन प्रॉपर नहीं ले पाते हैं न्यूट्रिशन किट प्रॉपर नहीं ले पाते हैं उसमें हम लोगों ने भी इस अभियान में पार्टिसिपेट किया इसमें भारत के जो ऑयल इंडिया सेक्टर है वो भी अक्सर करके वो खास करके जो नॉर्थ ईस्ट में बहुत बड़ा आ, रूप में काम करती है और तो मैंने आ, उस ऑर्गेनाइजेशन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रंजन जी से मैंने चर्चा की कि हमें गुजरात में भी कुछ इसका आ, इसका आ, सपोर्ट देना चाहिए और ऑल इंडिया के सपोर्ट से हमने अहमदाबाद बड़ौदा भावनगर और तापी डिस्ट्रिक्ट को हम लोगों ने सपोर्ट करने के लिए हम लोगों ने ये की है और आज आपके सामने जो जो बिल्कुल जो पेशेंट थे जो अच्छी तरह न्यूट्रिशन के अभाव में जो अच्छी तरह उनको जो हेल्थ की जो ग्रोथ नहीं हो पा रही थी और टीबी का ट्रीटमेंट उतना इफेक्टिव नहीं हो पाता इसलिए न्यूट्रिशन की बात करके और उनको हम कैसे उनको हम स्वस्थ करने में मेडिसिन के साथ साथ न्यूट्रिशन के दे करके उनको कैसे स्वस्थ किया जा सके इस आज के इस कार्यक्रम में वो आज न्यूट्रिशन के बांटने का और साथ साथ जो स्क्रीनिंग का काम चल रहा है ये दे करके हम यहाँ के जो तेजस जी के जो टीबी ऑफिसर हैं इनके सपोर्ट से हमारी कोशिश है कि अहमदाबाद को टी मुक्त करने में ऑयल इंडिया एंड आर के एड्स रिसर्च एंड केयर सेंटर की भागीदारी रहे इसमें ऑयल इंडिया की तरफ से हमारे रंजन जी चलकर के दिल्ली से आए ये हमारे लिए बड़ी खुशनफशसम की बात है और इन्होंने वादा किया है कि हम हमेशा साथे हैं और रहेंगे उसमें तो कितने अच्छे अहमदाबाद दो में बटा हुआ है एक अहमदाबाद सिटी है एक अहमदाबाद रूरल और एक तरह से बहुत बड़ा हब है और तकरीबन ये टीबी का ट्रीटमेंट आज से नहीं समय से चलते आ रहे हैं लेकिन अभी जिस लेवल से हम लोग ये कर रहे हैं तकरीबन अहमदाबाद में तेजे जिस जैसे कि सोलह से सत्रह हज़ार अभी आज की रेट में टीवी के पेशेंट हैं लेकिन मैं आप लोगों के साथ आप लोगों को ये वादा दिलाना चाहता हूं कि मनोज जी के साथ हम लोग मिल कर के अरे जी के साथ मिल कर के हमारी कोशिश है कि छः महीने के अंदर उसको ड्रॉप डाउन करके हम चार से पाँच हज़ार को लेकर के आने की कोशिश करेंगे और जीरो के जल्दी हम लाके करने में हमारी कोशिश रहेगी हर संभव प्रयास करेंगे और जीरो के करके छोड़ेंगे सर तुम्हारा नाम हूँ डॉक्टर तेजस शाह सिटी टीबी टी ऑफिसर अहमदाबाद म्यूनिस्पल कॉर्पोरेशन तो टी टी वी से तुम्हें આજરોજ જે દાણી લીમડા વોર્ડમાં કાર્યક્રમ ઓઈલ ઇન્ડિયા અને આર કે રિસર્ચ ઓર્ગેનાઇઝેશન એચઆઈવી એઇડ રિસર્ચ ઓર્ગેનાઇઝેશન દ્વારા કરવામાં આવ્યો છે ટીબીના દર્દીઓને ન્યુટ્રિશનલ કિટ આપવા માટે તે અંતર્ગત અંદાજીત સોથી વધુ દર્દીઓને ન્યુટ્રિશન કિટ પૂરી પાડવામાં આવી છે અમદાવાદ શહેરમાં દર વર્ષે અંદાજિત સોળ હજાર જેટલા દર્દીના ટીબીના દર્દીઓ નોંધાય છે આપણે બધા જાણીએ છીએ એમ કે જેમ ટીબીના દર્દીઓ માટે દવાઓનું જેટલું મહત્ત્વ છે એટલું જ મહત્ત્વ ન્યુટ્રિશન સપોર્ટનું છે એટલે દર્દી દવાની સાથે સાથે પોષણયુક્ત આહાર લે તો જ એને સક્સેસફુલ આઉટકમ મળતો હોય છે તો અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશન વતી હું આ સંસ્થાનો ખૂબ ખૂબ આભાર માનું છું અને તેમણે અમને એશ્યોરન્સ આપવામાં આવેલું છે કે વધુમાં વધુ દર્દીઓને તે લોકો દ્વારા દત્તક લેવામાં આવશે વધુમાં તેમના જેવી અનેક સંસ્થાઓને હું આપના માધ્યમથી જણાવવા માગું છું કે આપ પણ ટીબીના મહત્તમ દર્દીઓને એડોપ્ટ કરો અને તેમને સારવારમાં ખૂબ મદદ કરવા માટે મારી નમ્ર અપીલ આપના માધ્યમથી છે